ये बात तो सभी जानते हैं कि मधुमक्खियां शहद बनाती हैं, लेकिन अब सवाल आता है कि आखिर मधुमक्खियां शहद बनाती कैसे हैं? दरअसल दोस्तों, सबसे पहले मधुमक्खियां शहद बनाने के लिए ऐसे फूल को ढूंढती हैं जिस पर नेक्टर होता है। मधुमक्खियां इस नेक्टर को अपने डंक के जरिए चूसती हैं। जब नेक्टर से मधुमक्खी का पेट भर जाता है तो वो वापस अपने छत्ते में चली जाती है और वहाँ वो अपने मुंह से दूसरी मधुमक्खी के मुंह में नेक्टर को डाल देती है और वो दूसरी मधुमक्खी नेक्टर को तब तक चबाती है जब तक नेक्टर शहद में नहीं बदल जाता। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि सांप कमजोर होने पर अपने ही बच्चों को खा लेते हैं? फैक्ट नंबर 3, एक गोरिल्ला का बाइट फोर्स शेर के मुकाबले कहीं ज्यादा होता है, जिससे वो किसी भी जानवर का मांस उसके शरीर से अलग कर सकता है। फैक्ट नंबर 4, जंगल का राजा शेर 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। वैसे आपको क्या लगता है, जंगल का राजा शेर के अलावा और किसे होना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताना।